नेम इज रोहित खाटू श्याम इलेक्ट्रॉनिक मोमदी। आप देख सकते हैं हमारे पास ऑडियो XB 4500 वाट एम्पलीफायर रिपेयर होने आई हुई है। इसमें प्रॉब्लम यह है, एक चैनल हमारा बिल्कुल ही सही चल रहा है जो कि हमारा ए रहा, और B वाला चैनल जो हमारा है इसमें हमारा लेवल नहीं आ रहा है। पहले हम आपको ये में लगा के दिखाते हैं। ये हमने ये चैनल में लगा दिया, इसके मास्टर को बढ़ाएंगे। आप देख सकते हैं हमारा ये चैनल बिल्कुल ही लेवल आराम से उठ रहा है। इसके बाद में हम B चैनल में लगाएंगे। हमने B में लगा दिया है और देख सकते हैं हमारा मास्टर भी फुल है, फिर भी कोई लेवल वगैरह नहीं जल रहा है। इसे खोलते हैं, इसके सारे स्क्रू वगैरह फिर आपको दिखाते हैं इसी वीडियो में। इसे हम पहले ऑफ कर लेंगे और यहाँ पे हमारे सारे स्क्रू दिए होते हैं। साइड में भी कुछ स्क्रू हैं, इन्हें सारे हम खोल लेते हैं, फिर आपको आगे प्रॉपर दिखाते हैं। आप देख सकते हैं हमने इसे खोल लिया है। अंदर हमारा बहुत सारा कचरा जमा हुआ है जो कि आप देख सकते हैं। इसे हम ब्लोवर या ब्रश की मदद से साफ़ करेंगे। और हमारे कुछ खुट्टी भी जो हमारे स्पीकर कौन जो होती हैं वो भी टूटी हुई है, इन्हें चेंज करेंगे। इससे पहले हमें व्यू मीटर चेंज करना होगा, देखना होगा इसमें क्या दिक्कत है। इसके लिए हमें साइड से ये खोलने होंगे सारे स्क्रू वगैरह इसके, फिर आपको हम प्रॉपर दिखाते हैं। इसके स्क्रू वगैरह सारे खोल लेते हैं। आप देख सकते हैं हमने इसके बैक कवर को खोल लिया है जो कि हमारा फ्रंट वाला है। इससे हमारा व्यू मीटर लगा हुआ है। इसके बाद में इसके ये 2 स्क्रू दिए हुए हैं, इन्हें भी हम खोल लेंगे। पहला फॉल्ट तो हमारा व्यू मीटर का ही है, जबकि हमारे दोनों चैनल आवाज़ दे रहे हैं, सिर्फ व्यू मीटर एक ही चैनल उठ रहा है। पहले हम इसके सारे स्क्रू वगैरह खोल लेते हैं। देख सकते हो यहाँ पे हमारी 2 IC दी हुई है। सेट को ऑन करके हम इसे सबसे पहले इसके वोल्टेज वगैरह चेक करने होंगे, हमारे वोल्टेज प्रॉपर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। इससे पहले सीरीज में हमारा सेट लगा हुआ है, इसे हम ऑन करेंगे एक बार। इसके नीचे कुछ रख लेते हैं ताकि हमारा शॉर्ट वगैरह ना हो। आप देख सकते हैं हमने से नीचे कपड़ा वगैरह रख लिया। इसके बाद में सेट को ऑन करेंगे। आप जब भी सेट रिपेयर करें आप सीरीज में ही लगा के चेक करें। देख सकते हैं हमारी लाइट वगैरह सारी आ चुकी है। इसके बाद में मल्टीमीटर से हम इसके पहले वोल्टेज चेक करेंगे, हमारे वोल्टेज वगैरह बन रहे हैं या नहीं। ब्लैक वायर को हम ग्राउंड कर देंगे बॉडी के साथ। यहाँ पे हमारा ग्राउंड अच्छी तरीके से नहीं मिल रहा, तो पहले हम ग्राउंड ही चेक कर लेंगे। ठीक है ग्राउंड। इसके बाद में इसके वोल्टेज चेक करेंगे, साइड भी चेक करेंगे। हालांकि हमारा ग्राउंड अभी सही नहीं लग रहा है। ग्राउंड को हम अच्छी तरीके से बैटरी स्पीकर के टर्मिनल के ऊपर लगा देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। इसके बाद में इसके हम वोल्टेज देखेंगे, या हमारा प्लस या माइनस, तो आपको सीधा कर लेंगे। हमारा ग्राउंड से नहीं बताता क्योंकि सिंगल चैनल होता है, सिंगल सप्लाई सॉरी। जिस पे प्लस के